बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है दोस्तों आप ठीक ठाक होंगे, अल्लाह ताला की रहमतें नेमतें बरकतें समेटने और बांटने में मसरूफ़ होंगे। प्यारे दोस्तों, आज जो है मैं आपको एक नई अपडेट से आगाह करूंगा कि क्रिएट फैमिली, जब आप स्नैक वीडियो को ज्वाइन करते हैं दोस्तों, तो न्यू जो बंदा होता है तो दूसरे ग्रुप को ज्वाइन करके आ जाता है स्नैक वीडियो के ऊपर। तो जब वो अपनी वीडियोस रखता है और वो कुछ वायरल होता है और उनको कुछ व्यूज़ मिलते हैं और उनको कुछ वॉच किया जाता है, तो उनको जो है स्नैक वीडियो की जानिब से क्रिएट फैमिली का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो न्यू बंदे जो है परेशान रह जाते हैं कि यार क्रिएट फैमिली ये ऑप्शन मिला है, अब इसमें क्या करना होगा, कैसे करना होगा। तो आज की वीडियो में दोस्तों यही बताऊंगा। तो ये मसला हल करके बाद ही आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट करें, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। मुझे भी अभी क्रिएट फैमिली का एक ऑप्शन मिला है, तो कांग्रेचुलेशन स्नैक वीडियो की जानिब से मुझे आइए, मैं आपको वो भी जो है अभी दिखाने जा रहा हूँ। आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मुझे जो मैसेज है, मैं मैसेज में जाता हूँ तो मैसेज में मुझे इन्होंने स्नैक वीडियो 40 मिनट एगो आप देख सकते हैं, इसमें स्नैक की जानिब से मुझे कांग्रेचुलेशन यू कैन क्रिएट अ फैमिली नाउ, गो टू दी प्रोफाइल पेज टू ट्राई एंड एंजॉय इट। तो अभी 41 मिनट एगो आप देख सकते हैं दोस्तों, कांग्रेचुलेशंस, मुझे मुबारकबाद दी गई है स्नैक वीडियो की जानिब से। उन्होंने कहा कि आप जो है अपनी फैमिली क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको क्रिएट फैमिली ग्रुप बना के दिखाता हूँ और आप भी ऐसे करेंगे। तो मैं इसको करता हूँ बैक करने के बाद दोस्तों मैं जैसे अपने प्रोफाइल पे आ जाता हूँ तो ये क्रिएट फैमिली का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक। जैसे ही मैंने इसके ऊपर कर दिया है क्लिक दोस्तों, तो इसमें जो है प्लीज़ इंटर लेटर्स जो है 10 करेक्टर्स यानी 10 अल्फाज आपने लिखने, कोई भी अपना जो है ग्रुप का नेम आप रख सकते हैं। तो मैं स्नैक जो है मैं लिख रहा हूँ, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो स्नैक लवर्स, ठीक है दोस्तों, मैं स्नैक लवर्स ग्रुप का नेम रखता हूं और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं अपने यूट्यूब चैनल का जो है नेम लिखता हूं आप प्यारों के सामने। आप ये देख सकते हैं दोस्तों, मैं डबल आइकन देने के बाद इधर है जो है ताहिर अली टेक्निकल मेरे यूट्यूब चैनल का नेम है। तो मैं इधर जो है ये लिख देता हूँ, लिखने के बाद और इसमें यूट्यूबर कर देता हूँ। यूट्यूबर में जो है ताहिर अली टेक्निकल यूट्यूब चैनल है मेरा, मैं यूट्यूबर हूँ। तो इसमें मैंने कर दिया है ओके। उसके बाद इधर चेंज फैमिली बजट, इसके ऊपर आपने कर देना है क्लिक। इधर आपने कोई भी जो है अपना जो है फ़ोटो इसमें कोई अच्छा सा रख लेना है, कोई भी आप यानी सिलेक्ट करके यहाँ से रख सकते हैं अपना अच्छा सा कोई भी जो है प्रोफाइल अपने ग्रुप का क्रिएट अ फैमिली का रख सकते हैं। तो मैं ये एक पिक है, ये मेरी पिक बहुत अच्छी है, मैं सोचता हूँ इसको जो है रख लेता हूँ। तो इसको मैंने कर दिया है यस। तो आप प्यारों के सामने योर फोटो इज टू ब्लरली प्लीज चूज अनदर वन, यानी ये कह रहे हैं ये फोटो सही नहीं है, दूसरा कोई आप सिलेक्ट करें। तो मैं दूसरा सिलेक्ट करता हूँ दोस्तों आप प्यारों के सामने। ये मेरे एक बच्चे की फ़ोटो है, ये मैं रखता हूँ, ये क्या कहते हैं इसमें देखते हैं। तो दोस्तों ये मेरी बेटे का पिक्चर है, तो ये मोहम्मद अमार इसका नेम है। तो मेरे अपने बच्चे का मैं जो है ये पिक्चर रखता हूँ और इन्होंने सही कहा है। तो अब आप देख सकते हैं स्नैक लवर्स ताहिर अली टेक्निकल मेरा यूट्यूब चैनल है और ये क्रिएट का ऑप्शन नीचे आ चुका है। तो अभी मैं जैसे ही क्रिएट करूँगा तो आप प्यारों के सामने रिक्वेस्ट उनके पास चली जाएगी। तो द फैमिली नेम ऑलरेडी एक्सिस्ट, तो ये पहले ही यानी किसी ने यूज़ किया हुआ है, तो मैं कोई और जो है कर सकता हूँ, यानी मेरा भी आप स्नैक जो है लाइक स्नैक लवली रख लेता हूँ, उसका मैं स्नैक लवली, ठीक है दोस्तों। मेरे ग्रुप का नेम है स्नैक लवली, यानी आपने अगर कोई अपना ग्रुप का नेम रखना है तो मेरा ये नहीं रखना, ठीक है दोस्तों। तो अभी क्रिएट करते हैं तो आप प्यारों के सामने बताएगा कि एप्लीकेशन सेंड सक्सेसफुली प्लीज वेट। तो आप प्यारों के सामने मैं क्रिएट फैमिली पे दोबारा करता हूँ क्लिक, तो आप प्यारों के सामने कह रहा है इन प्रोग्रेस प्लीज वेट। तो मेरी क्रिएट फैमिली जो है प्रोग्रेस में चली गई है दोस्तों। तो आप भी ये कर सकते हैं, योर एप्लीकेशन इज बीइंग प्रोसेस्ड प्लीज वेट। तो आप ये परेशान ना हो। तो अभी अगर आपको वीडियो मेरी समझ में आई है दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अच्छा सा एक कमेंट कर दें। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।